नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे कफ और सूखी खांसी की समस्या को दूर करने के घरेलू उपाय। दोस्तों, अक्सर बदलते मौसम में इन्फेक्शन के कारण खांसी की समस्या हो जाती है। गले में कफ या सूखी खांसी होने पर जल्दी आराम नहीं मिलता। अधिक खांसी होने पर फेफड़ों में भी दर्द होने लगता है। लोग खांसी की समस्या से छुटकारा पाने के लिए कफ सिरप पीते हैं, पर कोई फायदा नहीं होता। आज मैं आपको कुछ घरेलू तरीके बताऊंगी जिनके इस्तेमाल से आप सूखी खांसी और कफ की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। नंबर 1 है सूखी खांसी की समस्या से छुटकारा पाने के लिए सूखे आंवले और मुलैठी के पाउडर को खाली पेट गुनगुने पानी के साथ लें। नंबर 2, आधा चम्मच शहद में दालचीनी पाउडर मिलाकर पीने से खांसी की समस्या ठीक हो जाती है। नंबर 3, सूखी खांसी और कफ की समस्या से छुटकारा पाने के लिए गर्म पानी में काली मिर्च के 2 दाने डालकर गरारे करें। ऐसा करने से आपको जल्दी आराम मिलेगा। नंबर 4, आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद डालकर दिन में 2 बार इसका सेवन करें। ऐसा करने से सूखी खांसी और कफ की समस्या भी ठीक हो जाती है। नंबर 5, अगर आपको ज्यादा खांसी है तो शहद में नमक मिलाकर खाएं। इससे आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज लाइक व कमेंट करें और मेरी नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।